हेलो एवरीवन एंड वेलकम आज के हमारे इस वीडियो में। तो आज देखो हमारे पास आई है एक्सेंट गाड़ी। ये जितनी भी ज़्यादातर मैंने देखा है ड्राइवर्स होते हैं, सिंगल ड्राइवर्स होते हैं, उनकी फेवरेट गाड़ी होती है एक्सेंट या i10। बोर्ड लगे रहते तो हैं। उसके रिगार्डिंग प्रॉब्लम आई थी। कम से कम 4 महीने पहले गाड़ी लेट स्टार्ट थी, नॉकिंग कर रही थी। तो हमने उसके इंजेक्टर रिपेयर किए थे, 2 इंजेक्टर ख़राब थे। अभी गाड़ी में कोई आवाज़ बता रहे हैं, उसको हम टेस्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले इंजेक्टर की बैकली को टेस्ट किया जाएगा और उसके बाद फिर आगे इस वीडियो में आपको पता लगेगा कि ये आवाज़ किस चीज़ की है। हालांकि इसमें एक थोड़ी सी दिक्कत रह गई, आपको जो नॉकिंग की आवाज़ है वो क्लियरली हो सकता है गाड़ी में सुनाई ना दे, क्योंकि आवाज़ शायद कैमरा उतने अच्छे से कैच कर नहीं पाया। तो इस वीडियो को आगे देखते रहिए। थैंक यू। एक्सेंट है, Hyundai एक्सेंट। भैया चालू करो, आप अंदर बैठो फिर, है ना। सारी बोतलें ये बोतलें जो है ना, ये मुझे लगता है यहीं भी, यहाँ पे ही मिल जाएंगी लोकल में ही, है ना। हाँ बिहार वाले देंगे। हाँ विष्णु भाई, चलो करो ये स्टार्ट। क्या नहीं है? बिल्कुल ओके है, वापसी। मिस्त्री के बाद रिटर्न बिल्कुल ओके है। इंजेक्टर तो बिल्कुल सही। रेस देना भैया, दो। और दो। ये सही है यार, सही है। देखो आगे, चालू छोड़ दो। ओ भाई, डब्बी चलवाने की सोच रहा हूँ, बरसात हो जाता गीला हो। वापसी बिल्कुल कम है, देखो कैसे बह रही है तीनों में, तीनों में। अगर खराब होती तो बह जाती, अब तक तो बोतलें भरना चालू हो जाती। रेस भी दे दी, सब सही है। दिक्कत क्या आ रही है? ये आवाज कर रहे हैं ज्यादा, आवाज कर रहे हैं। आवाज भी ऐसी, अभी रेस दी आपने, कोई टक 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 की आवाज तो है नहीं। आप गाड़ी चला के लाए हो, कोई टक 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 की आवाज है उसको? कभी कभार लगती है, कभी कभार लग रही है। कोई झटका लेती है गाड़ी? झटके नहीं देती, लेकिन वो धुआं भी देती है। धुआं तो ऐसा है, EGR के कारण भी हो सकता है इसमें धुआं। EGR वगैरह साफ कराना पड़ेगा, वो धुआं इनका नहीं है। अगर ये आवाज करेगी तो धुआं आएगा, और इनका आवाज हमेशा का रहेगा, टक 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 टक। लड़का होगा उनका। एक काम करता हूँ, इनकी कोडिंग करवा देता हूँ बस, है ना। कौन है? इंजेक्टर की। हाँ, इंजेक्टरों की ठीक है भाई, तो कोडिंग करवा लो बस इनकी, यार बस कोडिंग कर दे। इसका कुछ अलग से चार्जेस देने पड़ेंगे क्या? 500 रुपये लगते हैं वैसे। हेलो, अरे वो भैया ये बता रहे हैं ऐसे, तो इसमें इंजेक्टर में कोई दिक्कत है नहीं। वापसी बिल्कुल ओके। कंपनी वाले क्या कह रहे हैं? ये लो बात करो जरा। हेलो, नहीं
क्या दिक्कत क्या है ये तो समझ में आए। देखो इंजेक्टरों में जो है वापसी होती है सबसे पहले तो मेन, है ना। वापसी मुझे लग रहा है किसी ने पता नहीं चेक ही नहीं करी है अभी तक इसकी, ऊपर से ही चेक हो जाती है। मैंने जो है इंजेक्टरों की वापसी चेक कर ली है अभी इस समय। इंजेक्टरों में कोई वापसी मतलब एक बूंद भी नहीं है, रिकॉर्डिंग भी कर ली मैंने उसकी, तो बिल्कुल ओके है ना। आप मैकेनिक से बात कराओ। हाँ हाँ हेलो, हाँ भाई बताओ। यार खड़े में कर रहा है चलते में कर रहा है? तो एक बार गाड़ी चला के देख लेते हैं पहले, है ना। लेकिन इंजेक्टर में कोई क्या कहते हैं वापसी तो है नहीं। मैं चला के देखता हूँ फिर बताता हूँ। स्टार्टिंग तो अभी कर ही रहे हैं, ये मेरे सामने सही है बिल्कुल। स्टार्टिंग में तो यार बिल्कुल भाई, मैं मतलब रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस चीज़ को, आधे सेल में ही स्टार्ट हो रही है। तो देखो तुम्हें वैसे गाड़ी तुम्हारे पास आई थी है ना, तो ये अभी मैं कर रहा हूँ, ये देखो सुनाई दे रहा है। देखो हाफ सेल में स्टार्ट हो रही है। हाँ वो एक अलग बात है कि भाई वो तो देखो कम और भी चीज़ें होती हैं, इंजेक्टर से होगी तो हर वक्त। अब यहाँ पे मेरी बेसिकली क्या है, कस्टमर से प्रॉब्लम को रिलेटेड लेकर के बात हो रही है क्या कि गाड़ी में है उनके हिसाब से एक आवाज़ नॉइस। और मैंने अभी जब देखा तो इंजेक्टरों की हमने देखा कि रिटर्न बिल्कुल ओके है। और इनको एक और प्रॉब्लम है कि गाड़ी सुबह लेट स्टार्ट होती है, थोड़ा सा ज़्यादा राउंड लेकर के स्टार्ट होती है। तो गाड़ी में नॉकिंग किस प्रकार के, ये अब हम गाड़ी चला के देखेंगे। बाकी जो सुबह सुबह की दिक्कत है वो बहुत सारे अदर रीज़न से हो सकती है। मेनली खासकर देखो एक्सेंट है, बहुत इसकी ट्रैवलिंग होती है टैक्सी के उसमें। तो इसका इंजन मैंने जितनी एक्सेंट देखी हैं, ज़्यादातर एक्सेंट्स का इंजन जो है बैठा हुआ ही मिलता है। तो इंजन का कंप्रेसर डाउन हो जाएगा तो भी मॉर्निंग जो है स्टार्टिंग लेट हो जाती है। तो अब गाड़ी को चला के देखते हैं कि आवाज़ किस चीज़ की है। शीशे को करना है ना? हाँ हाँ उसका पता नहीं शायद। चलो छोड़ो यार। ऐसा है ना, यहाँ है कचरा बहुत ज्यादा, तो साली एक्सेंट कौन सा? कोई टायर वायर में ना घुस जाए, ये है बात। ये जो है ना टू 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 टू, ये इसकी बात कर रहे हैं मेरे हिसाब से। ये इंजेक्टर की आवाज़ नहीं है। हाँ चलो, लेकिन हाँ सीधे सीधे कुछ ऐसे बदल भी नहीं सकते इंजन का। कीचड़ है यार, पूरे ट्रांसपोर्ट है। कोई बात नहीं, अच्छा तो लिख दे यार, 18 डाल दे, इंजन तो सेम ही होते हैं ना। बहुत मोटा मान के चला कर इन बातों को, है ना। हैं दिखा मत।
इस तरफ ही चलते हैं सर, जेल रोड में है आजकल तो। ये अगर मेट्रो नहीं आएगी आगरा में तो बस फिर तो देखो तुम जाम। हाँ भैया तू निकाल ले भाई। ये आवाजों की बात कर रहे हैं क्या? जो शीशा भी ऊपर नहीं हो रहा है यार। हाथ से कर दो। हाथों वाला भी तो नहीं है जहाँ में। नहीं, जैसे शीशे के ऊपर आप ये वाला मेन शीशा है ना, इसी को दबा के रखो देर में। चलो ठीक है यार, करता हूँ। हाँ हाँ, ये आवाज का पता लग जाता है ना असल में। ब्रेक तो है, चलो। इस गाड़ी में इंजेक्टर की आवाज नहीं है भाई, ये फालतू की आवाजें ज्यादा है। तो जब ये कंपनी में गई जो उन्होंने देखो यार, जब कोई आवाज आती है डीजल गाड़ी में खास करके, तो कोई भी सीधे इंजन नहीं खोलता। सही बात है। आनी होती अब तक आ जाती नहीं है। इंजेक्टरों की मुझे सुनाई दे रही है अलग से, वो सही आवाज है उनकी। एक आती है टक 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 टक, नहीं ये उसकी आवाज नहीं है। लेकिन हाँ, इस गाड़ी में फालतू की नॉइजें ज्यादा है दूसरी चीजों की। किसी भी डीजल इंजन में जब आवाज आती है तो पहले इंजेक्टर को ही खोला जाता है, चेक किया जाता है, क्योंकि किसी और चीज को खोलेंगे उसमें ज्यादा खर्चा है। इंजन खोलोगे, हेड खोलोगे, सस्पेंशन करवाओगे चारों के, है ना, उसमें होंगे तो फिर चारों के होंगे ढंग से। बस एक ही चीज है जिसमें खर्चा नहीं आता, वो उनकी जो पहिए की वो होती है ना, कौन सी रॉड होती है, लिंक। हाँ बस वो सस्ती है, बाकी सब महंगा है। हाँ, अब मान लो फिर हर कोई लिंक रॉड तो बदलता नहीं भाई, वो फिर सीधे सस्पेंशन की बात होती है, वो उसमें खर्चा आता है पूरा। नहीं है, नहीं है। यहाँ के जो मालिक साहब थे वही थे ना, जो भैया बैठे हुए। हाँ हाँ, वही है, वही बाबूजी। इनके कितने 1 लाख सब्सक्राइबर हो गए? हाँ, ज्यादा हो गए, 1.5 लाख हो गए लगभग। ये देखो, ये कितनी फालतू की आवाजें चल रही है। ये देखो, ढीला हुआ पड़ा है वो है ना, ये कितनी फालतू की आवाज है। ऐसे लगता है कि यहाँ देखे तो कुछ नहीं समझते। अब ऐसा लग रहा है कि जैसे अब ये आवाज से कोई भी आदमी कहेगा पहले इंजेक्टर खुलवाओ। ये है पहिए से ही, देखो अब कम हो गई, चलाएंगे तो कम हो रही है। अब ये देखो, अब ये देखो, ये अलग से आ रही है टट टट टट। तो ये ऐसा लग रहा है जैसे
आवाज देखो शांत हो गई है ना। ये बॉडी की बात है इसकी, सस्पेंशन पहिए वहिए। घुटने इसके क्रैक हो गए हैं गाड़ी के, वो वाली आवाज है ये। ये जो आवाज सुन रहे हो ये वाली, ये इंजन की है। ये सही है, सही है बिल्कुल। दूसरे गियर में चली इतनी वो। देखो धुआं, देखो धुआं इसे कहते हैं। सामने गाड़ी चल रही है, धुआं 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 तो भाई साहब इसे कहते हैं। करी जा रही है देखो, इसके है इंजेक्टर का। अपनी वाली गाड़ी के पहले से जान दो यार, चला यार भाई तो फिर अपनी गाड़ी का धुआं देखते हुआ। साइलेंसर इस तरह हो गया इसका, इधर ही। हाँ धुआं तो इसमें भी है, लेकिन उतना नहीं है पर है। ये आपको EGR कराना पड़ेगा भाई साहब इसका। पक्का EGR नहीं तो हेड इंजन का। लेकिन ये है कि उसकी शिकायत पता नहीं धुएं की है या नहीं, आवाज की है। तो अभी तो ये चक्कर ये सब है ना। हाँ आप भी काम करते ही हो वहाँ पे है ना। हाँ बस ठीक है। हमारा ही है। हाँ हाँ लड़के लगे। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो बढ़िया यार। बोधला में कहाँ पे है? बोतला अपनी भी है यहाँ पे, भगवान तक। सॉरी बॉर्डर पहले यहाँ पे था गांधीनगर में, जिसमें मनीष भाई। देखो जैसे ही आगे बढ़ोगे कम हो गई, फिर आ गई। चलो ठीक है भैया। ठीक है। मस्त।